जो चोर गाड़ी चोरी करके जाता है आज उसका पापड़ बनने वाला है। चलो देखते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, कौन सी गाड़ी चोरी की है? मुझे तो लगता है यही स्पाइडरमैन वाली गाड़ी चोरी की है। अरे यार, ये गाड़ी तो चोरी की नहीं थी, अब तो यही मिस्टर बीस्ट वाली गाड़ी चोरी की है। लेकिन उसे देखने से पहले क्या, जो कोई भी अपनी मम्मी को प्यार करता है कमेंट में लाल दिल भेजे, और जो अपने पापा को प्यार करता है कमेंट में नीला दिल भेजो। आज तो इस गाड़ी का पापड़ ही बन गया। दोस्तों, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।